तो फिर आपके कोई भी ऐसे रबर का वॉशर ख़राब हो गया है, तो वो रबर का वॉशर कैसे तैयार करना है, आपको लोकल मार्केट में मिल नहीं मिल रहा है, ऑनलाइन से भी आप देख रहे हो मगर ऑनलाइन से भी नहीं मिल रहा है, तो ऐसे कोई भी रबर का बुश आप ले लीजिए, लोकल मार्केट में आप इजीली आपको मिल जाएगा। और वो लेके आप जिस साइज़ से आपको चाहिए उसी हिसाब से आप एक काट लीजिए। तो मेरा जो वॉशिंग मशीन है, वॉशिंग मशीन के बफर के अंदर जो रबर का जो बूश रहता है वो ख़राब हो चुका है, तो वो नहीं मिल रहा था, तो ऐसे करके हमने तैयार किया है। तो फुल वीडियो का लिंक नीचे इसमें दिया हुआ है, वापस जाकर वो देख सकते हैं।